आखिर रात के समय हमारे छत से धमधम या किसी के चलने की आवाज क्यों आती है? काफी लोगों को लगता है कि वहाँ कोई भूत होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। माना जाता है जब हम गहरी नींद में सो रहे होते हैं उस टाइम हमारी रक्षा कोई पॉजिटिव एनर्जी कर रही होती है। अब वो हमारे कुल देवता, इष्ट देवता या हमारे ग्राम देवता भी हो सकते हैं जो हमें रात में नेगेटिव एनर्जी से बचाते हैं। और कई बार वो देवता हमारे छत पर भी चले जाते हैं जिस वजह से हमें धमधम की आवाजें सुनाई देती है। साथ ही साथ हिंदू धर्म में माना जाता है जब कोई शांत हो जाता है तो उसके भी 3-4 दिनों तक छत पर ऐसी ही आवाजें आती रहती है। और इसी चीज पर वैज्ञानिकों का कहना कुछ और है। वो कहते हैं जब हमारे छत पर बहुत ज्यादा गर्मी पड़ी होती है तो हमारे छत का कंक्रीट और आयरन रोड एक्सपेंड हो जाती है, और जब रात होती है तो वो आयरन रोड और कंक्रीट ठंडी हो जाती है और सिकुड़ने लगती है, जिसकी वजह से एक चटकदार आवाज आती है और हमें ऐसा लगता है कि छत पर कोई चल रहा है। बाकी आप बताइए कमेंट्स में, क्या आपको भी कभी लगा है